गाड़ी संख्या 63-086 के आने के क्रम में यहाँ सहदेई बुजुर्ग स्टेशन के आउटर के 1 किलोमीटर बाहर एक पोकलिन मशीन के ड्राइवर के नेग्लिजेंसी के कारण उसके 4-5-6 डिब्बों से वो पोकलिन मशीन रगड़ खाई है और जिसके कारण ट्रेन के कुछ डिब्बे क्षतिग्रस्त हो गए हैं और बड़ी घटना होने से बची है। घटना सिर्फ इतनी ही है। पोकलिन मशीन के ड्राइवर और जिम्मेदार लोगों पर आईपीसी के सेक्शंस और अन्य रेलवे के माइनर्स एक्ट सेक्शंस में केस दर्ज कर स्टेट पुलिस के तहत यहाँ सहदेई बुजुर्ग थाने में एफआईआर दर्ज करके कार्रवाई की। घटना के बारे में जांच करी जाएगी, औपचारिक जांच करी जाएगी, लेकिन अभी तक ऐसा लग रहा है कि ये टाटा हिटाची की गाड़ी थी जो कि नीचे थी और यहाँ इसकी ड्यूटी नहीं थी, इसकी ड्यूटी यहाँ से दूर कहीं थी और ये गाड़ी शायद ऊपर चढ़ रही थी और इसी बीच में इधर से रेलगाड़ी आई और इसको देखकर ट्रेन के ड्राइवर ने अपनी गाड़ी रोकने के प्रयास किया, लेकिन पास आते आते गाड़ी में कुछ खरोंच लगी है और अभी तक जो जानकारी है किसी यात्री को कोई ऐसी चोट नहीं लगी है और अब ज़्यादा जानकारी तभी मिलेगी जो औपचारिक जांच पूरी होगी। क्यों बताया जा रहा है कुछ यात्री घायल भी हुए हैं? ऐसा पहले सुना था लेकिन कोई यात्री सामने नहीं आया है। हमारे डॉक्टर यहाँ मौजूद हैं और वहाँ भी महनार स्टेशन पर भी जो वहाँ के लोकल डॉक्टर हैं उनको बुलाया गया था, लेकिन उन्होंने भी ये कहा है कि उनको कोई घायल यात्री नहीं मिला है। हर डब्बे में जा के पूछा गया था रेलवे कर्मचारियों द्वारा कि क्या किसी को चोट लगी है, तो कोई सामने नहीं।